क्या तुम भी बार बार वेबसाइट पर जाकर साउंड इफेक्ट्स डाउनलोड करते हो? तो अब मत करो, क्योंकि ये ऐप आपको बिल्कुल फ्री में सारे साउंड इफेक्ट्स देगा। तो सबसे पहले कोई वीपीएन कनेक्ट करना होगा। वीपीएन कनेक्ट करने के बाद आपको अपना कपकैट ओपन करना है। कपकैट को वो ऐड करनी है। अब यहाँ पर हम अपनी फाइल ऐड करते हैं। जैसे कि हम ये वाली फाइल ले लेते हैं, ये फाइल ऐड करते हैं। फाइल ऐड करने के बाद आपको नीचे ऑडियो पे टैप करना है। जैसे ये लिखा है ऐड ऑडियो, इस पर टैप करो और नीचे साउंड इफेक्ट्स पे क्लिक करो। यहाँ पर आपको सारे बिल्कुल फ्री में सारे साउंड इफेक्ट्स बिल्कुल फ्री में मिलेंगे। जैसे देखो, ये देखो, बिल्कुल फ्री में सारे, बिल्कुल फ्री में है सारे के सारे।